ना कि इनका B-2 बॉम्बर दुनिया के सबसे पावरफुल एयरक्राफ्ट है, लेकिन इसकी रियलिटी जानकर आपके दिमाग घूम जाएंगे। देखो, जब रिसेंटली पुतिन ट्रम्प से मिलने अलास्का गए थे तो ट्रम्प ने पुतिन के ऊपर से अपना B-2 बॉम्बर को उड़ाया था, लेकिन ट्रम्प को शायद मालूम नहीं था कि पुतिन भी इस B-2 बॉम्बर की रियलिटी काफी अच्छी तरह जानते हैं। हुआ क्या कि जब इस B-2 बॉम्बर को बनाया जा रहा था ना, तो इसमें एक ऐसे मटेरियल का यूज किया गया था कि किसी भी रडार से इसे कैप्चर करना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल हो। लेकिन अगर B-2 बॉम्बर के सामने एक छोटा सा फाइटर जेट भी आ जाए ना, तो ये टिक नहीं पाएगा, क्योंकि B-2 बॉम्बर सिर्फ एक बॉम्बर है और सिर्फ बॉम्ब ही गिरा सकता है, न कि किसी फाइटर जेट से लड़ सकता है। इसलिए इसके साथ हमेशा 4-5 फाइटर जेट्स उड़ते हैं।